बिस्मिल्लाह, चार्जेस का प्लग इन की है। तो ये पावर वाला बटन में पुश करता हूँ, चेक कर रहे हैं, ये ऑन नहीं हो रहा, बिल्कुल डेड कंडीशन है। इसी प्रॉब्लम में ये लैपटॉप हमें रिपेयरिंग के लिए आया है। तो चलें चेक करते हैं इसको क्या प्रॉब्लम है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, अल्लाह के फजल और उसके करम से आज भी एक नई इन्फो के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। ये डेल का लैपटॉप है, डेल लैटिट्यूड E730 मॉडल नंबर है इसका। इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये चार्जर इसका प्लग इन करते हैं। बिस्मिल्लाह, चार्जर का प्लग इन की है। तो ये पावर वाला बटन में पुश करता हूँ, चेक कर रहे हैं, ये ऑन नहीं हो रहा, बिल्कुल डेड कंडीशन है। इसी प्रॉब्लम में ये लैपटॉप हमें रिपेयरिंग के लिए आया है। तो चलें चेक करते हैं इसको क्या प्रॉब्लम है। इसको ओपन करना पड़ेगा। तो सबसे पहले इसकी बैटरी उतार लेंगे बाहर। बिस्मिल्लाह, जी बैटरी आ गई भाई इसकी। अब ये बैक से इसके टोटल स्क्रू वगैरह ओपन करके तो मदरबोर्ड देख लेंगे इसका। बिस्मिल्लाह, ये डी कवर ओपन हो गया इसका। तो ये मदरबोर्ड आ गया हमारे सामने इसका। अब ये टोटल स्क्रू ओपन करके इसका मदरबोर्ड निकाल लेंगे बाहर। तो फिर इंशाल्लाह इसको चेक कर लेंगे प्रॉब्लम किस एरिया में आ रहा है। ये हार्ड डिस्क ओपन कर लेंगे। तो टोटल स्क्रू ओपन करके अभी बैक से तो सी कवर ओपन करेंगे इसका। बिस्मिल्लाह, तो ये कीबोर्ड ओपन कर लेंगे इसका। बिस्मिल्लाह, लीजिए कीबोर्ड ओपन हो गया इसका। तो ये आ गया है हमारे सामने मदरबोर्ड। अब ये इसका सी पैनल ओपन कर लेंगे। ओपन करके तो फिर इंशाल्लाह बोर्ड की हालत चेक करते हैं क्या हालत है इसकी। बिस्मिल्लाह, लीजिए ये सी पैनल ओपन हो गया इसका। ये मदरबोर्ड आ गया इसके सामने बाहर। तो फिर चेक कर लेंगे। ये देखें ज़रा, ये कार्बन आया हुआ है, इसको जंग लगा हुआ है मदरबोर्ड कंट्रोलर को। तो ये सफाई वगैरह कर लेंगे इसकी और बोर्ड निकाल लेंगे बाहर पहले इसका। बिस्मिल्लाह, लीजिए ये स्क्रीन ओपन हो गई है इसकी। तो अभी ये बोर्ड बाहर निकालेंगे। जी बिस्मिल्लाह, ये रेजिस्टेंस इसकी जो है ना उतरी हुई थी, ये रेजिस्टेंस हमने लगाई है। तो अभी ये चार्जर्स का प्लग इन करते हैं। बिस्मिल्लाह, चेक करिए चार्जर प्लग इन किया है लेकिन सेम कंडीशन है, टर्निंग ऑन नहीं हो रहा। ये इधर जो है ना इसके 3-5 वोल्ट का जो एरिया है ये तकरीबन क्लियर हो गया। ये चेक करें, ये 3 वोल्ट बन रहे हैं इसके, ये 5 वोल्ट है। चेक करें, ये 5 वोल्ट भी बन रहे हैं इसके। लेकिन आगे जो प्रॉब्लम है ना वो ये कंट्रोलर के अंदर आ गई है, क्योंकि ये पहले 20 को हीट लगी हुई है कंट्रोलर को। ये 3 वोल्ट भी नहीं थे बन रहे, ये भी बन गए। अब ये कंट्रोलर इसको स्विचिंग नहीं करवा रहा। तो फ़िलहाल तो इसको नहीं कोई भी मामला हल हो रहा है इसका। अभी देखते हैं, इसको बायस चेंज करके चेक कर लेते हैं वेरीफाई करने के लिए। जी बिस्मिल्लाह, इसकी बायस भी चेंज करके चेक कर ली है। तो मेन अभी कंट्रोलर के ही रह गया पीछे। तो कंट्रोलर का प्रॉब्लम है, कंट्रोलर इसका मिलता नहीं है। तो इसका मदरबोर्ड चेंज होगा या ये कंट्रोलर का ही प्रॉब्लम है, ये चेंज होंगे। तो आज के लिए इतना ही, हमें इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।